पिताजी बीमारी से खत्म हो गए, अपने पिताजी का काम मैं संभाल रहा हूँ। तो मेरी बहन मुझे बताओ आखिर क्यों बुलाया है? तो श्यामा कहने लगी, सुधाकर तुम्हें नहीं पता है, क्योंकि मैंने जब से तुम्हें देखा है मेरी नजर तुमसे मिल चुकी है, इसलिए मैं कहना चाहती हूँ सुधाकर सुनो। सुधाकर बोला, श्यामा तू मेरी बहन के समान है और तू मुझसे कैसी बात कर रही है? श्यामा बोली, सुधाकर सुनो में जोगिनिया बनाई